आज हम अपनी गाड़ी को चेक करेंगे कि बस को पीछे करती है कि नहीं करती, कितने तक भागती है गाड़ी। अभी देखना बस पीछे हो जाएगी और हम आगे निकल जाएंगे। काफ़ी देर से बस थोड़ा मजाक करी जा रहा है मेरे साथ कि आजा रेस लगाते हैं, और अब लगा रहे रेस, देखते हैं चेक करते बस थोड़ा कितना पावर है। और हम आगे होने वाले हैं, आराम आराम से बढ़ेंगे 80 स्पीड। लो जी बस को कर दिया है पीछे, बस चलेगी बहुत पीछे और हम बहुत आगे भाग चुके हैं। बस थोड़ा अभी भी देख रहा है कि गाड़ी आगे निकल गई है, स्पीड 80 की बढ़ गई है।